हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हसीब कुरेशी व्लॉग्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नहीं। तो आज का दिन इंतहाई अमेजिंग होने वाला है। पहली बात तो ये कि आज संडे है। जैसे स्कूल लाइफ में हमें खुशी होती थी कि आज संडे है, वैसे यूनिवर्सिटी लाइफ में भी होती है। चाहे हमें पूरा हफ्ता भी ये छुट्टियां दे दें, जुम्मा हफ्ता इतवार जैसे मुझे छुट्टी थी, ना जुम्मे को इतनी खुशी ना हफ्ते को, लेकिन आज इतवार है और आज सबसे ज़्यादा खुशी है। तो सुबह मैं उठा तकरीबन 5 बजे। उसके बाद नमाज़ पढ़ी तो वॉक पे गया, वॉक करके आया, फिर थोड़ा सा सो गया था। फिर उसके बाद बाबा सो रहे थे, उन्होंने कहा कि मैं नाश्ता लेके आता हूँ। और ऐसा नाश्ता, हलवा पूड़ी, साथ चने, उसके साथ नान, लेवल किस्म के थे। बड़ा मज़ा आया खा के। आप देखें ज़रा। मैंने सोचा आज संडे है तो बाइक की लश फश करें, उसकी सर्विस करवाएं, धुलवाएं उसे। बस मैं थोड़ी देर में शोरूम निकल रहा हूँ, भाई मेरे साथ होंगे। वहाँ पे जाते हैं, बाइक बनवाते हैं, उसके बाद देखते हैं, क्या पता कुछ खा पी भी लें। सो डूड, लेट्स गो। I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way. तो हम शोरूम पहुँच गए हैं ट्यूनिंग के लिए। अब बाइक की ट्यूनिंग करवाते हैं। बस अब भाई का मोबाइल लेना है, तो वो लेने जाएंगे वहाँ से, थोड़ा सा दूर है, वहाँ से मोबाइल लेना है। वहाँ पे एक दोस्त भी आ रहा है, तो उसके साथ गपशप भी हो जाएगी अच्छी, और काम भी हमारा हो जाएगा। बस वहाँ से पता करना है। मैंने एक दो चीज़ें और भी लेनी है। वॉइस ओवर के लिए मैंने माइक्रोफोन भी लेना है और मोबाइल के कवर भी लेने हैं। वो वहाँ जाके पता लगेगा। जब बंदा मार्केट जाता है तो एक चीज़ के बजाय जब चीज़ें देखता है तो यार दिल करता है बंदा और चीज़ें भी ले ले। ये तो खैर बंदा मार्केट में घुसेगा तो पता लगेगा। खैर अभी उम्र भी है चीज़ें लेने की, तो देखो क्या बनता है वहाँ जाके। Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big तो आज के दिन थोड़ी सी तबीयत मेरी ख़राब थी। मौसम चेंज हो रहा है मुल्तान में, थोड़ी सी ठंड आ रही है और नमी थोड़ी सी हो रही है, तो उस हिसाब से सुस्ती भी आ गई है और तबीयत भी थोड़ी अजीब सी हो गई है, सर भारी सा हो रहा है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह इससे बेहतर होगा कंटेंट, जैसे प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपको दिखाया था। तो मैं अब मेडिसिन लेता हूँ, तबीयत का ख्याल रखता हूँ थोड़ी। कल इंशाल्लाह जाना यूनिवर्सिटी, तो आपको यूनिवर्सिटी का भी कुछ दिखाऊंगा वहाँ पर। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। मिलते हैं अपनी नई वीडियो में। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये सिर्फ मेरा नहीं है, आपका भी चैनल है। सी यू नेक्स्ट टाइम।